एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी ठीक होंगे और मेरी वीडियो का मजा ले रहे होंगे। तो चलिए आज हम वॉलेट क्ले का यूज करके बनाने वाले हैं ब्यूटीफुल से बर्ड इयररिंग्स। तो उसके लिए हमेशा की तरह दोनों कंपोनेंट को अच्छे से मिक्स करेंगे एंड बर्ड की शेप का कटआउट निकालेंगे एंड इससे एक लूप अटैच कर देंगे और इसको ड्राई होने देंगे। एंड ड्राई होने के बाद हम इसको अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कलर्स करेंगे एंड बर्ड्स का डिजाइन ड्रॉ करेंगे एंड अपनी बर्ड में थोड़ी सी हम डिटेलिंग भी ऐड करेंगे। एंड अपना कलर कंप्लीट होने के बाद इसको वाटरप्रूफ एंड शाइनी बनाने के लिए हम ये ट्रांसपेरेंट नेल पेंट का यूज करेंगे एंड अपने इयरिंग हुक इससे अटैच कर देंगे एंड आवर ब्यूटीफुल बर्ड्स DIY इयरिंग्स आर रेडी। वाओ!